ये देखिए गाइस, यहाँ के बंदे क्या किए। यहाँ पे एक बरगद का और 2 कदम का पेड़ लगाया गया है। इन आइडल के स्ट्रक्चर से घेर के कितना सुंदर सा घेरा बनाया है, देख रहे हैं, और पूरा जाल से घेर दिए। यहाँ पे पहले ये लोग बिना घेर के बरगद का पेड़ लगाए थे, जिसको बकरी और गाय ने खा के नंगा कर दिया था। उसके बाद इन लोगों ने बैरिकेड किया है। और ये देखिए गाइस, अब देख पा रहे हैं 2 कदम के पेड़ है एंड एक बरगद का पेड़ है। सो ऐसे ही बैरिकेड करके अगर प्लांटेशन किया जाए ना, तो वो प्लांट ग्रो करेंगे और गाय बकरियों से बचे रहेंगे। यहाँ पे ऑलरेडी गाइस आप देख रहे हैं, एक कदम का पेड़ है, एक सीसिर का पेड़ है, और इस मैदान के चारों साइड से प्लांटेशन करने का प्रोग्राम है। तो वो जब हम लोग करेंगे तब आपको ब्लॉग में डालेंगे और आप लोग देखना, बहुत सुंदर लगेगा गाइस एनवायरनमेंट। क्योंकि वाटर बॉडीज को भी बचाना उतना ही जरूरी है गाइस जितना पेड़ों को बचाना जरूरी है, बिकॉज नेचर है तो सब कुछ है।